बात्या जवात पाई चिंतार चाषी कामाख्यानगर बाईसिया अंचल में बिलरे लहड़ी मारुछि पानी पानी रे बुड़ी रही धान फसल केतेक स्थान में तरबरिया भाव धान काटी साइति रखुछि चाषी बिलरे नष्ट होउछि वर्षजाकर परिश्रम धार करज करी फसल करथिले चाषी एबे फसल नष्ट हेबार संभावना रहुतबारु चिंतारे पड़िछन्ति चाषी अन्यपटे बिलरु धान काटिके आनिथिले मध्य साइति रखिबाकू सुविधा नथिबारु पॉलिथिन घोड़ेई रखुछि चाषी चाष कर आज्ञा सब धान सब पानी सब गछ हो गला आम कौन करूँ पढ़ू कर्ज फर्ज आणिक महाजन आमको बांधुची आ कौन तुम आज्ञा कर आज्ञा सब क्षयक्षति तो होगला ये अर्दिनिया वर्षा को सब नष्ट है तो आम आज्ञा गरीब लोक परठू धरा धर आनी काम करूँ ये सब नष्ट फस्ट होगला एम सब हो आगुरी तो मरुड़ी जहाँ सब नष्ट होता आम संभालिना रही बहुत माने मरुड़ी नष्ट हो जाता एबे भी जो लघुचाप आमर आसी से पानी माड़िकिना धान बिलरे सब धान पड़ जापर पानी चली जाइए बहुत धान भी गजा हो जाए जहाँ भी आम काटी कुटाकिना नहीं घरे रखीलु से संपूर्ण भी सब गजा हो जाए तिंतिकिना ये बात्यार सब धान शोई पड़ी लुटी पड़ी बिलरे तो सब क्षयक्षति होती जहाँद्वारा कि गजा हबार भी संभावना है आउ कि आम अमल करने आमर कि उपाय ना आते क्षति पहुँचला जहाँकि आम सरकार किसी जदि साहाय्य करते ताले आम किसी ऋण भार मुक्त